ਸਰਦੇ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਤੀਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਪਰਮਹੰਸ ਸਵਾਮੀ ਮਹੰਤ ਬਬਲਾ ਦਾਸ ਜੀ ਨਾਮ ਮੰਦਰ ਦੇ ਉਦਘਾਟਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ 22 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਅਯੁੱਧਿਆ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਮੰਦਰ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਚਿਲਿਆ ਚ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਅਮਰitsar ਦੇ ਪਾਵਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਤੀਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਪਰਮਹੰਸ ਸਵਾਮੀ ਮਹੰਤ ਬਬਲਾ ਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਸੱਦਾ ਪੱਤਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਮੌਕੇ ਮਹੰਤ ਬਬਲਾ ਦਾਸ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 2016 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅਯੁੱਧਿਆ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਉਦਘਾਟਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਪਾਵਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਤੀਰਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ اور یہاں ਪਾਵਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਤੀਰਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੋ ਪਰਮਹੰਸ Swami Mahant Babla ji ਜੀ ਨਾਮ ਹੈ जो संत महापुरुषों की कृपा से प्राप्त हुआ है, है बहुत बढ़िया लग रहा है तो कोई भी दुनिया में इंसान है जब उनको मान मिलता है प्यार मिलता है तो एक प्रशंसा का विषय बन जाता है ठीक है और ऐसा ही हमें भी महसूस हो रहा कि इतनी दुनिया में परमात्मा ने कृपा की जहाँ उसकी दृष्टि पड़ती है वहाँ की सृष्टि का परिवर्तन हो जाता है तो सोचो कि हमारी सृष्टि का भी परिवर्तन हुआ ऐसे ही हमें भी खुश मिली है उस का और इस का क्या थोड़ा बता ऐसा है कि भगवान वाल्मीकि जी के उस समय की ये यूनिवर्सिटी हुआ करती थी जिसे आप वृद्ध आश्रम भी कहते हैं उस समय ब्रह्म आश्रम हुआ करते थे जहाँ राजे महाराजे उनसे आत्म तत्व ब्रह्म ज्ञान की शिक्षा प्राप्त करके आते हैं है ना? तो ये शिक्षा जो थी ये बड़ी एक चेतनता थी कि मैं कौन हूँ जैसे कि उसमें आता है ना गुरु ग्रंथ साहब में मन तू ज्योत स्वरूप है अपना मूल पहचान आज तक तू शरीर को ही मैं मानता आया है वास्तव में देखा जाए तो तू शरीर नहीं है बाहर की चीज़ें जब तेरे आत्मदेव की सतह को छूती हैं तब मैं बन जाती हैं वही चीजें रोज रोज तेरे शरीर में आती हैं रोज बदल जाती हैं लेकिन तेरा आत्मा या बदल जो सदा रहता है अपने अबदल आत्मा को जानना ही तेरा परम कर्तव्य है और जानना योग विशिष्ट रामायण सामू ये दादी कि जानना ये वा कि मैं इस संसार में परमात्मा ने अपने जैसा स्वरूप अपने जैसा रूप दिया है किसी लिए इसको जानना है ना कि खाए पिए सोंगे वो तो एक जानवर भी करता है और सोचो जानवर में तो आप में अंतर क्या है इसको जानना ही योग विशिष्ट महारामायण ये उपदेश देती है अयोध्या की धरती पर जा रही हो मैं यहाँ से कल जा रहे हैं अठारह तारीख को दिल्ली दिल्ली से फिर हमारे शुक्रवार को यानी कि अपना उन्नीस तरीक को फ्लैट है वहाँ से फिर वहाँ से फ्लैट ਪਕੜੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਜੀ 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 ਫਿਲਹਾਲ ਤੋਂ ਉਸ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਾਰਿਸ਼ਿ ਵਾਲਮੀਕੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਪਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹਮਾਰੇ ਸਮਾਜ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਐਸੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਅਗਰ ਆਪਕੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਸੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੋ ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਤਲਾਣਾ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਜਾਏ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਪਰ इस एयरपोर्ट का नाम रखा जाए और अगर मान लो हो जाती है तो जरूर रखेंगे क्योंकि हमें कोई डायरेक्ट थोड़ी किसी से है ना बात करनी बात करेंगे और अपनी बात रखना हमारा अधिकार भी है बाईस तरीक जा रहे हो अलग अलग स्थानों के दर्शन भी करोगे देखो धनबाद कर दरकार बहुत बढ़िया पहले तो धनबाद करते हैं मोदी सरकार का फिर योगी सरकार का जिन्होंने ये न्योता हमें भेजा है है ना फिर जो उन्होंने इतना रुपया इतना भव्य मंदिर बनाया उसका भी दर्शन करेंगे और मंदिर की एंट्री पर ही उन लोगों ने मुझे बतलाया था क्योंकि फ़ोन उन लोगों के भी आते हैं मुझे रोज़ महाराज जी आप आ रहे हैं मैं तो जी आ रहा हूँ है ना तो वो मैं उन्होंने मैं जेवी में टी वी पर भी देखा कि पहले एंट्री जो है भगवान वाल्मीकि जी के मंदिर की मूर्ति रखी हुई है फिर उसके बाद राम लला जी की दर्शन को जाना था यह भी अच्छा लगा क्योंकि रामायण के तत्व ज्ञान को समझना और जहाँ से शुरुआत होती है रामायण की राजा रामचंद्र जी की और भगवान वाल्मीकि न होते नौ नराते दसवा दशहरा दिवाली का त्यौहार तो ना होता अगर सृष्टि के ऊपर भगवान वाल्मीकि न अवतार ना होता सोचो कि जे अगर भगवान वाल्मीकि जिन्हें आज रामायण के बारे में लिखा तो राम जी के गोत्र पितर सबके बारे में आज